3 अंडे, 1 कप चीनी, 1 कप मैदा, 1 कप घी, 1 चुटकी नमक, 2 खाने के चम्मच कोको पाउडर, 2 खाने के चम्मच दूध, 2 खाने के चम्मच बेकिंग पाउडर, 1 कप क्रीम और चॉकलेट चिप। 3 अंडे, 1 कप चीनी और 1 कप घी का हम 1 कप घी को हम मिक्स करेंगे। इसी दौरान आप 1 चुटकी नमक और 2 चम्मच दूध शामिल कर दें। देखिए हमारा मिक्सर तैयार हो गया। अब हम ये मिक्सर तैयार हो गया। अब हम कुछ चीज़ों को शामिल करेंगे। कमेंट्स सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा कि आप